और आज से वर्ल्ड सीरीज खाली रोल इन नहीं कर रहा ह्यूस्टन में, बल्कि राउंड ऑफ सीवियर वेदर भी पॉसिबल है कुछ ही देर के बाद, लाइन ऑफ थंडरस्टॉर्म्स के साथ, जो कि स्वीप थ्रू करने वाला है मच ऑफ द टेक्सास को आज के दिन। इम्पॉर्टेंट है कि आप रखें ध्यान हाई रेन चांसेस का, जिसके बाद आप इनकाउंटर कर सकते हैं सीवियर वेदर, जो कि बहुत ठंडा भी होने वाला है, जिसमें हम देख सकते हैं टोर्नेडोज, हेल, हाई विंड्स और स्ट्रीट फ्लडिंग तक। और ये क्लाउडी वेदर आ रहा है रेन शावर्स के साथ रोल करता हुआ गल्फ ऑफ मेक्सिको की तरफ से, जब वार्म फ्रंट ट्राई कर रहा है पुश करना इनलैंड, जो कि लेकर आएगा बारिश और ठंडा मौसम लेट मॉर्निंग और अर्ली आफ्टरनून आवर्स तक।